जय साइड सेट सभी दोस्तों को। दोस्तों आज हमारा क्लैम मीटर ख़राब हो गया था, तो हम आपको दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों हमने पिन लगा ली है। अब पिन लगाकर हम बजर मोड पर मल्टीमीटर सेलेक्ट कर देते हैं। जैसा कि दोनों प्रोब आपस में टच करके करने पे मल्टीमीटर में बजर आवाज़ नहीं कर रहा है, डिस्प्ले पे आ रहा है लेकिन बजर नहीं बज रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम मल्टीमीटर खोलेंगे। हमने मल्टीमीटर का बैटरी बाहर निकाल दिया है। अब हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से एक एक स्क्रू बारी बारी से मल्टीमीटर से खोल लेंगे। देखिए दोस्तों बजर निकाल लिया है। अब हम डायरेक्ट बजर बैटरी से बजा कर देखते हैं। जैसा कि दोस्तों आपके सामने है, बजर ख़राब हो चुका है हमारा। अब हम सोल्डिंग आयरन लगा देंगे ताकि सोल्डिंग आयरन गर्म हो जाए और हम बजर की जगह पर ये एलईडी लाइट लगा देंगे। दोस्तों अब हम प्लास्टिक में छेद कर देंगे सोल्डिंग आयरन से और एलईडी लाइट को लगा देंगे। दोस्तों अब हम बजर की जगह पर सोल्डिंग आयरन की सहायता से लाइट के वायर सोल्ड कर देंगे। दोस्तों और ये दोस्तों एलईडी लाइट बजर का काम करेगी, बजर मोड पर ये ऑन हो जाएगी। दोस्तों चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।